सांगलीमध्ये आध्यात्मिक आशीर्वचन व शिवमहाकथेचे आयोजन सांगली जिल्हा वीरशैव लिंगायत समाज शिवबसव सांस्कृतिक कला क्रीडा मंडळ व लिंगायत एकता प्रतिष्ठान सांगली यांच्या वतीने आध्यात्मिक आशीर्वचन व शिवमहाकथन याचे आयोजन करण्यात आलेले आहे सदरचा कार्यक्रम मंगळवार दिनांक सोळा जानेवारी ते बुधवार चोवी जाने चोवीस जानेवारी दोन हजार चोवीस पर्यंत तरुण भारत स्टेडियम मारुती चौक येथे आयोजित हो होणार आहे या कार्यक्रमात चोवीस जानेवारीला तेरा वर्षानंतर सांगलीमध्ये आडपाळखी सोळा होणार आहे यामध्ये तरुण भारत स्टेडियम ते गणपतीपेठ या मार्गावर पालखी सोहळा होणार आहे या कार्यक्रमाला सांगली सातारा कोल्हापूर सोलापूर पुणे कर्नाटकातील विजापूर आथनी या भागातील वीरशैव लिंगायत समाज मोठ्या संख्येने सहभागी होणार आहे या आध्यात्मिक कार्यक्रमास वीरशैव बांधवाने मोठ्या संख्येने उपस्थित राहावे व धार्मिक कार्यक्रमाचा लाभ घ्यावा असे आवाहन सांगली जिल्हा वीर लिंगायत समाज बसव सांस्कृतिक कला क्रीडा मंडळ व लिंगायत एकता प्रतिष्ठानच्या वतीने करण्यात आलेले आहे याची माहिती आज पत्रकार परिषदेमध्ये देण्यात आलेली आहे भारत देश एक धर्म प्रधान देश है इस देश में अनेकों धर्म विद्यमान हैं उनमें से वीर शैव लिंगायत धर्म भी एक प्रतिष्ठित धर्म है यह वीर शैव लिंगायत धर्म प्रायः भारत के सभी राज्यों में ज़्यादा कम मात्रा में विद्यमान है उसमें खास करके कर्नाटक में बहुसंख्या है उसके बाद कहीं ज़्यादा वीर शैव लिंगायत मिलते हैं तो महाराष्ट्र में मिलते हैं प्रत्येक धर्म का जागृत करना लोगों तक पहुंचाना सभी लोगों का खास करके धर्मगुरुओं का कर्तव्य है उस दिशा में सांगली जिला में तेरह साल पहले एक ऐसा कार्यक्रम हुआ था धर्म प्रचार प्रसार का और लोगों तक धर्म को पहुंचाने का कार्यक्रम हुआ था उसके बाद करोना आया ये हुआ वो हुआ विभिन्न कारणों से पंच पीठाधीश्वरों का इधर आना संभव नहीं हो पाया एक एक आए हैं गए हैं लेकिन सभी मिल आना संभव नहीं हो पाया है लेकिन तेरह साल बाद समाज के सभी गण्यमान्य मिल करके शिव सांस्कृतिक कला क्रीड़ा मंडल व लिंगायत एकता प्रतिष्ठान इन दोनों के संयुक्त आश्रय में सांगली जिला सकल वीर शैव लिंगायत समाज को लेकर के एक बहुत बड़ा कार्यक्रम का आयोजन होने जा रहा है यही 2024 को जनवरी 16 से यह कार्यक्रम शुरू होगा 24 तक यानी 9 दिनों तक ये कार्यक्रम बड़े धूमधाम से संपन्न होने वाला है काशीपीठ के जो बड़े जगतगुरु हैं डॉक्टर चंद्रशेखर शिवाचार्य महास्वामी जी उनका यहाँ पे इष्टलिंग महापूजा और शुभाशीर्वचन का कार्यक्रम आठ दिन तक चलेगा सप्ताह भर चलेगा उसके बाद चौबीस तारीख को दोपहर तो चार बजे काशीपीठ के नूतन जगतगुरु पीठ के जगतगुरु और उज्जैन पीठ के जगतगुरु और प्रस्तुत काशी पीठ के बड़े जगतगुरु इस तरह चारों जगत गुरुओं का बहुत बड़ा आड़वे पाल के महोत्सव यहाँ पे संपन्न होने वाला है उसके बाद सभी लोगों को धर्म प्रदोबोधन का कार्यक्रम भी भक्त लोगों ने आयोजन किया है यहाँ के लोग जिस तरह के तैयारी कर रहे हैं उससे तो हमको लगता है ऐसा कार्यक्रम न भूतो न भविष्यते होने वाला है और समाज के सभी लोगों से हम आग्रह करते हैं कि इसमें पूरे पूरे तन मन धन से भाग लेना है और जो आगे पुड़ाकार लेकर के काम कर रहे हैं उनको पूरा सहकार सहयोग देना है और सहकार सहयोग भले ही देना न हो सका तो भी कार्यक्रम में तो अवश्य आकर के भाग लेना वो भी एक तरह का सहकार ही है इस तरह सभी लोगों से हम आग्रह करते हैं इस कार्यक्रम में आप लोग भाग लें वीरशिव लिंगायत समाज तसेच शिव बसो संस्कृत कला व क्रीड़ा मंडल व लिंगायत प्रत्येकता प्रतिष्ठान हँचमार्फत आम्ही एक संगली आध्यात्मिक शिवाशीर्वाद शिवाश्रवास संगीत शिवकथा आयोजित किया है ते आयोजन सोलह जानेवारी चौवीस जानेवारी होणार आहे त्याचं त्याचं स्थळ आहे सांगली तरुण भारत स्टेडियम मारुती चौक सांगली तरी मी सर्व आमच्या लिंगायत समाजांना आव्हान करतो की सर्वजण मोठ्या संख्येने उपस्थित राहून याचा लाभ घ्यावा